तो क्या दोस्तों आपके भी मोबाइल फ़ोन के स्पीकर से एक भी आवाज़ नहीं आ रही है, बिल्कुल भी आपको सुनाई नहीं दे रहा? तो मैं आज आपको इस वीडियो में एक ऐसी कमाल की ट्रिक बताऊंगा कि जिससे आपके मोबाइल फ़ोन का स्पीकर बिना किसी सर्विस सेंटर जाए ही ठीक हो जाएगा। जो मैं सेटिंग बताऊंगा उसको आपको स्टेप बाय स्टेप फॉलो कर लेना है। बस आपके मोबाइल फ़ोन का स्पीकर एकदम नए मोबाइल की तरह काम करने लगेगा। इसके लिए वीडियो को आप प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। इसके लिए आपको सिंपली अपना सेटिंग एप्लीकेशन ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद में आपको यहाँ पर स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पर आपको साउंड वाइब्रेशन का ऑप्शन आ रहा होगा। ये मैं मार्क कर दे रहा हूँ। ये देखिए, इस पर आपको सिंपली टैप करना है। देन इस पर टैप करने के बाद में आपको यहाँ पर ये जो सारी यहाँ पर ये हैं इनको आपको फुल कर लेना है। जैसे ये मैंने फुल कर लिया और सारी ये आपको यहाँ से फुल कर लेना है। और करने के बाद में आपके वाले में अगर नहीं आ रही होगी वाइब्रेशन तो अब आने लगेगी। अब साउंड क्वालिटी सही हो गई होगी। अगर अब भी नहीं सही हुई है तो आपको ये सेकंड ट्रिक फॉलो करनी है। इसके लिए फिर से आपको साउंड वाइब्रेशन में टैप करना है और यहाँ पर ये जो ऊपर ऑप्शन आ रहा है डू नॉट डिस्टर्ब, इस पर टैप करके, ये बहुत से लोगों का ये ऑन रहता है तो इससे आपके वाले में कोई भी वॉइस नहीं सुनाई देती है, ना ही जब कॉल आएगी ना ही तब भी नहीं सुनाई देगी। तो इसको आपको ऑफ कर देना। अगर ये ऑन होगी तो ऊपर ये चांद वाला आइकन ऐसे शो करेगा। मैं मार्क कर दे रहा हूँ आपको, एक भी आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। ये ऐसे चांद वाला आइकन शो करेगा अगर ये ऑन होगा। तो इसको आपको सिंपली बैक ऑफ कर देना है। देन ये देखिए, आपको यहाँ पर साउंड मोड का ऑप्शन आ रहा है तो इसको आपको रिंगिंग वाले ऑप्शन पे टैप ऑन करके रखना है। अब मैं जो आपको सेटिंग बताने जा रहा हूँ ये सबसे इंपॉर्टेंट सेटिंग है। इसको आपको 100% अपने मोबाइल में अगर आपने ये कर लिया तो आपकी वाले की 100% साउंड क्वालिटी सही हो जाएगी विद गारंटी के साथ। आपको यहाँ पर ऐसे स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पर आपको ऑप्शन आ रहा होगा। यहाँ पर सिस्टम सेटिंग में ऑप्शन आपको यह देखने को मिल जाएगा, या तो यहाँ पर आपको इस वाले ऑप्शन पे एडिशनल सेटिंग होगा या तो स्पेशल फीचर में मिलेगा आपको देखने को ये फीचर। तो अब मेरे वाले में सिस्टम सेटिंग में मिलेगा। कोई भी फ़ोन हो आपकी सेटिंग 100% सॉल्व होगी। तो आपको ऐसे स्क्रॉल डाउन कर नीचे आ जाना है। यहाँ पर आपको बैकअप एंड रीसेट का ऑप्शन आ रहा है, इस पर टैप करना है। देन टैप करने के बाद में आपको यहाँ पर रीसेट ऑप्शन आ रहा होगा, रीसेट फ़ोन, इस पर टैप कर देना है। देन टैप करने के बाद में अब आपको यहाँ पर ऑप्शन शो कर रहा होगा कि अब मैं यहाँ से अपना ये ऑस रीसेट ऑल सेटिंग, अब मेरी सारी जो सेटिंग मैंने इनेबल करके रखी हैं वो सारी अनेबल हो जाएंगी, जिससे आपका स्पीकर एकदम नए की तरह वर्क करेगा। तो इसके लिए आपको ये सिंपली इस वाले ऑप्शन पर टैप करके देन इस पर टैप करके आप यहाँ से इसको कर सकते हैं रीसेट। तो मुझे तो इस पर मैं जैसे ही टैप करूँगा वैसे ही आपको स्क्रीन लॉक का पासवर्ड डालना है। देन डालने के बाद में आप यहाँ से अपनी रीसेट कर लीजिए सेटिंग। अगर आपको वीडियो 1% हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, जब तक बने रहे हमारे साथ। जय हिंद, जय भारत।